पूछो ना जरा मेरा हाल कभी, बैठो ना जरा मेरे साथ कभी, कैसे मैं बताऊं मुझे होश नहीं, मुझे होश नहीं, मुझे होश नहीं। गाने के किस तरह से एक्सप्रेशन होने चाहिए, किस वर्ड को किस तरीके से गाया जाए, क्या प्रोनाउंसिएशन होनी चाहिए, कहाँ पे ब्रेक होना चाहिए, कहाँ पे नहीं होना चाहिए, क्या टेक्सचर होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही थी। तो आई वॉन्टेड टू ब्रिंग दैट इनपुट, आई वॉन्टेड टू ब्रिंग दैट टेक्सचर आउट ऑफ इट, आई वॉन्टेड टू ब्रिंग ऑल दैट इमोशंस इन द वर्ड्स दैट आई really had in my mind. पिचके का और एक बार दे दे बट होश नहीं, मुझे होश नहीं।